जय जोहार संगवारी हो। आज हम छिरछिरी झरना देखे आए हन, जेहा कुंकुरी ले 25 किलोमीटर दूरिया हवे। और यहाँ हमन संगी संगी घूमे ला आए हन। तो आगे के नज़ारा ला आप मन ला कैमरा मैन फोकस करही का देवा। ये तो मैं का कर रहा हूँ देखे ना तब याद आते ऊपर में थलो देखी से अच्छा हुई पानी बोतल के याद आ गए सादा। बता देना बे, वीडियो बनाऊंगा। चिरचिरी चिरमिरी के रहे ना अंबिकापुर ती टाइप है, बस चिरचिरी बोल देला। कुंकुरी से 30 किलोमीटर है। 23 लिखे रही से लिखा है बा 23, लेकिन पैदल चले वाला ला नहीं गिने रहन। क्या कर रहा था?
वीडियो में यहाँ तक आई गया तो वीडियो ला लाइक कर दिया और चैनल ला सब्सक्राइब कर दिया ताकि इसने अलवा जलवा झरना नदी के दर्शन आप मन ला करात रहो भाई।